आई माशाल्लाह, फाइनली जनाब हम तागान वाटरफॉल पहुंच गए। और ऐसे आप सब जनाब ठीक ठाक हैं, सारे खैरियत से हैं। मशहूर ज़माना और आजकल जो ट्रेंडिंग पे है तागान वाटरफॉल, उसका बड़ा चर्चा चल रहा था। तो हमने प्लान बनाया कि चलें हम भी चलते हैं ज़रा उस साइड पे, देखते हैं क्या सूरत हाल है। तो वैसे मैंने मंडी मोड़ से बैठ जाना था रिसालपुर के लिए, और फिर वहाँ से आगे मैंने जाना था मतलब जो साथी है बिलाल उसके साथ। तो लेकिन वो उसके एल्बो गार्ड और नी गार्ड रह गए थे फ्लैट पे, तो फैजाबाद से फिर मुझे फ्लैट जाना पड़ गया। और फिर वहाँ से मैंने वापस में मंडी मोड़ आया, फिर वहाँ से हम इकट्ठे निकले रिसालपुर से बाइक पे। तो उस दौरान जो सफ़र गुज़रा वो तो जो जाने का रूट था उसके बारे में मैं आपको पहले बताता चलूँ कि हमने जाते हुए रिसालपुर से मर्दान से काटलान, फिर बीच में जो संगाव हिल है, संगाव पहाड़ी, ये रूट हमने इख्तियार किया। ये इतना मतलब रश वाला नहीं था, और लेकिन ये थोड़ा सा ना चूँकि चढ़ाई है और इसलिए थोड़ा सा हमें ना यहाँ टाइम लग गया। इस रूट से जाते हुए हमें तकरीबन 5 घंटे लगे, और हमने तकरीबन वो खास इतना स्टे नहीं किया बीच में, बस थोड़ा थोड़ा 5-10 मिनट एक जगह ब्रेक की और फिर एक जगह 5-10 मिनट। तो बाकी ये रूट वैसे इतना रश वाला नहीं है, ट्रैक भी तकरीबन ठीक ही है, बाइक्स के लिए बेहतरीन है। तो यहाँ से जाते हुए तकरीबन हमें लगे 5 घंटे। ये रूट था रिसालपुर, मर्दान, काटलंग, संगाव हिल, और बीच में आया बागड़ा, और उसके बाद कुकान वैली हम पहुँचे। बीच में एक पॉइंट आएगा जहाँ से मैं आपको पॉइंट आउट करूँगा कि यहाँ से आपने मेन रोड को छोड़ के और जो बेस कैंप है उसकी तरफ जाना है, मैंने मेंशन भी किया। तो बाकी आगे देखते हैं मज़ीद, साथ साथ चलें, आप इंजॉय करेंगे। ये टॉप व्यू है संगाव हिल का, माशाल्लाह बहुत प्यारा एरिया है, और मज़ीद थोड़ी सी ठंड में अगर जाएँ तो और भी ज़्यादा अच्छा होगा। ये बाब सलारी है, और मतलब वैसे तो बुनेर ऑलमोस्ट यहाँ से शुरू हो चुका है, लेकिन ये उसकी एक समझ लें कि एक रोड साइन है बाब सलारी का। और जहाँ तक बात करें ग्रीनरी की, तो वो तो आप बस केपी में जैसे इन होते हैं तो आप यकीन करें मेमोरी जो है मोबाइल की वो कम पड़ जाती है, लेकिन यहाँ के जो एरियाज़ के जो व्यू हैं वो आप कैप्चर करते जाएँ। कोई ऐसा सीन आपका दिल नहीं करेगा कि नहीं ये मैं मिस कर देता हूँ, ये रहने देते हैं, ये अच्छा नहीं लगा। हर सीन की, हर व्यू की आपको दिल करेगा इसकी मैं पिक्चर ले लूँ, इसकी वीडियो बना लूँ। तो हाँ, ये वो पॉइंट था, यस मैं आपको जिक्र कर रहा था। ये वो पॉइंट है जहाँ से आपने मेन रोड को छोड़ना है और बेस कैंप की तरफ मुड़ना है। और यहाँ से बेस कैंप इतना ज़्यादा दूर नहीं है, थोड़ा सा ट्रैक बीच में ख़राब है जैसे आप देख रहे हैं। और इसके अलावा बाकी इससे पहले भी और इसके बाद भी रोड ठीक है, जैसे ये अभी आ गई ऐसे रोड है। पहले पक्का रोड आएगा, फिर कच्चा आएगा, फिर पक्का आ जाएगा। ये सड़कें ने बोला ये सड़कें ने बोला वो कैसे होगा? अस्सलाम वालेकुम वंस अगेन। शुरू की वीडियो के अंदर मैंने आपको थोड़ा सा जो ट्रैक है उसके बारे में बताया, और एक पॉइंट वो भी दिखाया जहाँ से हमने मेन रोड को छोड़ के और ये एक तागान ट्रैक की तरफ मुड़ना है। तो ये उस ट्रैक का समझ लें कि एंड है, और ये कार पार्किंग है तागान वाटरफॉल की। ये जो सामने ट्रैक नज़र आ रहा है, यहाँ से आप नीचे आएंगे इस पार्किंग में, सारा व्यू है इधर का। मज़ीद ये जो ऊपर आपको नज़र आ रहा है
से है तवान वाटरफॉल। अभी आगे निकलेंगे इंशाल्लाह। थोड़ा सा इंतजार कर रहे हैं सती का, वो जल्दी आता है। बाकी फिर मज़ीद जो सफ़र है अगला वो आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। जी जनाब, एक तो हमने यहाँ पे मारा है कोई 5-10 मिनट का स्टे, क्योंकि लोकल्स और यहाँ के जो करीब करीब के लोग हैं उनके बकौल तकरीबन 35-40 मिनट की हाइकिंग है, और ये उनके बकौल है, यानी उनकी प्रैक्टिस में है कि वो 35-40 मिनट में ऊपर पहुँचते हैं। हमें लग जाएगा घंटा एक या 1 घंटा 10 मिनट तकरीबन। बहरहाल एक तो कपड़े चेंज किए हैं, शूज़ चेंज करने थे, क्योंकि पहले ज़रा कैजुअल से आ रहे थे बिल्कुल ही रफ हालत में। तो कुछ बंदे हैं यहाँ पे उन्होंने की है, मछली पकड़ी है, फिशिंग की है, उसको अब इधर कुछ खाने पीने का इंतजाम बना रहे हैं। क्या बात है यार, यहाँ के बंदों की हॉस्पिटैलिटी तो ख़त्म है, एंड है। अभी हम जूँ ही पहुँचे तो उन्होंने आके ना मतलब बोला कि हाँ बैठे आपने पानी पीना होगा, पानी पीना। तो KP में आप आएँ और मेहमान नवाजी ना हो आपकी, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो बस चलते हैं आगे, मज़ीद देखते जाएँ। जी जनाब, तो ऑफ रोड हाइकिंग हो गई है स्टार्ट, और जैसे बताया आपको पहले लोगों के बकौल ये कोई है 35-40 मिनट, बट आई डोंट थिंक सो, इतना नहीं हैगा, ये होगी कोई घंटे डेढ़ दी। मैं लगे हैं जी हुण जाने की होंदा, चलो तुसीं नाल नाल साडे। अल्लाह अकबर, अल्लाह। ये जनाब इदां दे रस्ते आने आ तुहानूं राह दे विच मिलने आ। उत्थे जाए जी साथ साथ तवान वाटरफॉल, वो साफ चलता ही है। जी जनाब, बरकी साहब को अल्लाह खुश रखे, तवान वाटरफॉल की खूबसूरती तो दिखा दी, लेकिन उसके रास्ते में जो आने वाली औखी जगह है वो नहीं दिखाई। ओह, अच्छा खासा हाइकिंग ट्रैक है, जो भी गए बिल्कुल अलर्ट होके तैयार होके आए। इस पत्थर की बैक साइड पे पहली वाटरफॉल है, छोटी वाली, और ये ऊपर जाने के रास्ते। आगे आगे चलते चलें। तो जनाब मन, ये है पहली वाटरफॉल। अल्लाह, बेहतरीन, माशाल्लाह माशाल्लाह। लेडीज एंड जेंटलमैन, ये रह गई दूसरी वाटरफॉल, और इसका पता नहीं क्या नाम है, और बंदे आपको दिखाते हैं किधर किधर जा रहे हैं। वो एक वाइट कलर में वो छुप गया, वहाँ पे बंदे हैं, बल्कि इससे भी ऊपर है, वो एक ब्लैक कपड़ों में। थोड़ा सांस निकाल लें, फिर जाते हैं ऊपर। ट्रैक देख लें आप लोग, उस हिसाब से आपने हमें मोबाइल लगा के। बहुत ही गंदा हाइकिंग ट्रैक है। ये रास्ता है जी फाइनल तवान वाटरफॉल का। ज़रा ध्यान ना लाना, मैं फिर कह रहे हैं। आई माशाल्लाह, फाइनली जनाब हम तवान वाटरफॉल पहुंच गए, और बरकी साहब ने बिल्कुल भी नहीं बताया कि 1.25 घंटा लगेगा जनाब इधर से आते आते आपको हाइकिंग पे। और ट्रैक का भी आपको थोड़ा थोड़ा रास्ते में बताता आया हूँ कि जितना सारा वो मतलब डिफ़िकल्ट है और कैसे आना पड़ेगा। तो फैमिली के साथ तो आने वाला बिल्कुल भी ट्रैक नहीं है, अकेले आएँ और लॉन्ग शूज़ पहन के आएँ ताकि आपके जो टखना है वो ट्विस्ट ना हो, और कोशिश करें कि लगातार सफ़र करते हुए ना आए, बीच में एक रात का कहीं स्टे कर लें और फिर आएँ। मैं तो अभी घर से चला था रात को 1 बजे, फिर पिंडी पहुंचा, वहाँ से फिर सालपुर, और वहाँ से फिर बाइक पे हम लोग इधर पहुँचे हैं। तो बिल्कुल भी मेरा तो रेस्ट कहीं पे नहीं हुआ, तो थोड़ी सी थकावट फील हो रही है। बाकी वो अभी यहाँ से एक बंदा वापस जा रहा था, तो वो बता रहा था कि जी ये तो
रास्ता जो है वो पुल सिरात है और आगे जो है वो जन्नत है। बात तो ठीक है, मतलब थकावट उतर गई है सारी, तबीयत बिल्कुल ओके हो गई है व्यू देखने के बाद। तो लेकिन यह है कि रास्ता टफ़ है और थोड़ा सा एहतियात से हैं। और बाकी मज़ीद नीचे जाते हैं उधर वहाँ पे, और आम शाम ठंडे करते हैं, खाना खाते हैं, और इसका जो थोड़ा सा क्लोज व्यू है वो भी दिखाते हैं आपको इंशाल्लाह। हाँ, ये जी वापसी का है सफ़र, और तकरीबन हमने आधे ज़्यादा सफ़र कर लिया, बस थोड़ा सा ही रह गया। ये इधर की हाइकिंग है और ट्रैक है बिल्कुल ना होने के बराबर। या अल्लाह, तो बड़ी एहतियात के साथ आएंगी। बार बार मैं तो यही कह रहा हूँ, ये देखना यहाँ से क्या ट्रैक है, कुछ भी नहीं है। इधर से उतरना और वो बंदा जा रहा है, बहुत बहुत एहतियात, नहीं तो काम ख़राब हो जाएगा। जी व्यूवर्स, ये वापसी हो गई हमारी तागान वाटरफॉल के बेस कैंप में, और बाइक्स भी हमारे इधर ही खड़े हुए हैं। बस इधर से लेते हैं बाइक्स और वापसी का सफ़र शुरू करते हैं रिसालपुर का, या शायद स्टे भी कर लें इधर रात को, उनको तबीयत थोड़ी ना थकी हुई है। और ऊपर की हाइकिंग ऑलमोस्ट 1 घंटा 15 मिनट की थी, और इसमें हमने 2 जगह स्टे भी किया, मतलब पहली वाटरफॉल पे और फिर दूसरी पे, फिर तीसरी पे हमने स्टे नहीं किया। हमने कहा वापसी में इसको देखेंगे इंशाल्लाह। तो बाकी ट्रैक के बारे में आपको बिल्कुल एक्यूरेट गाइड किया है कि जी ये चीज़ करनी है, ये चीज़ नहीं करनी। स्पेशली बच्चों को नहीं साथ लेके आना, फैमिली के लाने वाला अभी तक ये ट्रैक नहीं है। इन फ्यूचर जब इस पर डेवलपमेंट होगी, बन जाएगा, तब ये फैमिली की मतलब टूर करने वाला पॉइंट है। फ़िलहाल ये बिल्कुल भी फैमिली को लाने वाला ये पॉइंट नहीं है। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और मज़ीद भी इंशाल्लाह इन फ्यूचर किसी भी एरिया का अगर विज़िट टूर करेंगे तो उसकी बिल्कुल एक्यूरेट जो तफसील है उससे आपको आगाह करेंगे। वाटरफॉल से वापसी पे हमने कुछ थोड़ी देर स्टे किया इधर। हमारे कुछ हेलमेट और इस तरह कुछ सामान था वो जो इधर की बेस कैंप में जिन लोगों ने पार्किंग की मतलब ली हुई है, मतलब कहने की उनके पास है पार्किंग, तो उनको दिया था, तो उन्होंने अपने घर में रखवा दिया। माशाल्लाह बहुत अच्छे लोग हैं यार। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इवन बुनेर में एक जगह हमने कोल्ड ड्रिंक ली, मेरे साथ एक साथी था जो बिलाल ना, उसके बहनोई थे इस्माइल भाई, तो उन्होंने ये बोला कि हमने उधर मेरी बेकरी है, उस पर मैं 140 की मतलब सेल करता हूँ कोल्ड ड्रिंक, तो यहाँ पे बुनेर में हमें 130 की मिली। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि कितनी ज़्यादा मतलब वो लोग यानी इस चीज़ को कभी वो कैश नहीं करते। ये मैंने अनफॉर्चुनेटली इस तरह कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन कुछ 1-2 जगह ऐसी हैं जहाँ पे वो बहुत महंगा देते हैं। मरी तो खैर वो तो सबको पता ही है, लेकिन उसके अलावा भी 1-2 पॉइंट्स ऐसे थे जहाँ पे हम लोग गए, और वो मतलब थोड़े से कश्मीर के साइड के हैं, आज़ाद कश्मीर के, तो वहाँ पे इवन इतनी महंगी बेसिक चीज़ें। तो केपी में और स्पेशली बुनेर तो बहुत सादे लोग हैं, बहुत अच्छे लोग हैं। बस ये एक मुख्तसर सी उधर की वीडियो थी। हाँ, वापसी का ट्रैक याद आया। वापसी के ट्रैक में ऐसा था कि हम लोग तागान से वापस कोकन वैली से होते हुए, यानी इधर से जब निकले, बागड़ा, फिर हसार, फिर डगर, फिर स्वाड़ी, फिर अम्बेला, और फिर रुस्तम, फिर शहबाजगढ़ी, और फिर मर्दान। ये हमारा वापसी का रूट था। ये मुझे बताना थोड़ा सा ज़रूरी समझ रहा था मैं। बाकी ये कुछ फ़ोटोज़ थी जो वापसी पे मतलब अच्छी लग रही थी, और मैं साथ साथ बनाता आया। तो उम्मीद है आपने एंजॉय किया होगा, और देखते रहे हमारा चैनल। अल्लाह हाफ़िज़।